और सही लोग आज हम खेल रहे हैं माइनक्राफ्ट और आप ये देख सकते हैं इसके बाद जाके इतना मैं ये जगह पर एक्सपैंड करूँगा पूरा इसको बड़ा सा और अब देख सकते हैं काफ़ी कितना अच्छा लग रहा है। इधर मेरे पास है 3-4 नाम तो खराब हो गया। सब कुछ है, ये भी आपके पिछले में देख लिया होगा। बस हमें एक ही चीज़ करनी है, और यहाँ पे कुछ चीज़ें आइलैंड है, आइलैंड वाला जैसे कुछ आ रहा है। आयरन फार्म है, आयरन फार्म मेरे वाले मोड में होता ही नहीं है, इसलिए मैं तो नहीं मानता। कहता बस आयरन बहुत सारा है। मैं तो चारों जगह देख रहा हूँ, नहीं दिख रहा। वो देखो, वो तो नहीं, वो तो पहाड़ है। चलो तो हाँ, ये ग्लिच हो गया था, ओह हो रहा बहुत ज़्यादा लगेगी, आप देख सकते हैं वो बहुत ज़्यादा बहुत ही तो लगेगी ना, जो चीज़ है वो लगनी है। हमें बहुत सारा भी कॉबलस्टोन चाहिए, आयरन ब्लॉक मैं यहाँ पे गोल्डन लूँगा। पर उससे पहले थोड़े खाने पीने का बंदोबस्त कर। आप लोग हंसने लग गए होंगे, पक्की बात, मैं कसम से कहता हूँ आप लोग हंस जाओगे। ये देखो सामने 64 खाने पीने का इंतजाम है, तो बोन मिल चाहिए क्योंकि उससे बहुत अच्छा ना आपको जाना पड़ेगा में। अगर आपको आता है क्रिएटिव में कैसे जाएं, और इसके बाद क्रिएटिव में मटेरियल करने जाना होता है। ये मारेगा मेरे को, जब है सर मैं कॉर्नर ही छोड़ दूंगा कुछ दिन आगे ना, उसको क्या करेगा मेरे को जो लग रहा है क्या वो मेरे साथ लो एक बारी मैं ऐसे स्काई ब्लॉक थोड़ा खेला था मैं, मजे से छेद भी है प्लास्टिक को, छेद भी है बहुत सारे छेद। आपने ये कर लिया आपने डैमेज हो जाएगी। उसके बाद आपको बू एंड एरो कुछ मिलेगा, मतलब जो बू बड़ा है ये माइनक्राफ्ट हर माइनक्राफ्ट के देखो मेरे पास जो बू है
डैमेज बहुत कम, फुल भी नहीं कह सकते और डैमेज भी नहीं कह सकते इसको, फुली डैमेज भी नहीं, मतलब फुली डैमेज्ड। और मेरे पास तीर भी अच्छे खासे हो गए, 13 तीर हो गए हैं, बजियाँ आ गई हैं मेरे पास 2। अब आप मेरे को सजेस्ट करिए हम गोइंग टू आयरन वाली जगह पे। एक सेकंड मैं वहाँ पे स्क्रीनशॉट जो के देखता हूँ, थंबनेल बनाने में आसानी लगती है। 5 जाके रहेंगे, 5 जाके, लोगों को विश्वास नहीं होगा ना। 5 जाके थंबनेल भी ले लेंगे हम। रहता है थंबनेल, अगर आप चाहते हो कि मैं थंबनेल बनाना आपको सिखाऊं तो सब्सक्राइब करें। और अगर आप चाहते हो आपको सॉरी पर इनको कुछ करना चाहिए, मैं करने वाला हूँ ओपी चीज करने वाला हूँ। ऐसे बहुत से लोगों को पता होना चाहिए मैं क्या कर रहा हूँ, माइनक्राफ्ट तो पता ही होगा। एंडरस्टाइन भी ले लो, अभी बहुत है एंडरस्टाइन का कोई काम नहीं है, ये एंडरस्टाइन रहते तो मेरे को एक और चाहिए। अब मैं बनाने वाला हूँ फर्स्ट पे, ये ब्लॉक डबल हो रहे हैं मेरे पास, मैं तो नहीं कह सकता पर डबल जरूर हो रहे हैं। देखो दो उबे बने हैं, अगर 4 पीस भी रहते हैं मैं भी ले आऊँगा, मैं ये साथ में या तो कमी पड़ेगी या तो बच जाएंगे, तो खर्च नहीं आने मिलेगी। और वहाँ पे जाकर अंधा खुदाई बहुत ज़्यादा अंधा खुदाई। खाने पीने का कुछ मान अब खाने पीने का सामान, और मैं सोच रहा हूँ कि आपको पता ही होगा APS गेमिंग और गेमिंग जोन से के मतलब क्रिएटर्स को बुलाया जाए इधर, वो भी हमारे साथ ज्वाइन करें। बहुत से यूट्यूबर्स हैं जो तो एक दूसरे के साथ अभी मतलब ज्वाइन करके खेल रहे हैं, क्योंकि ताकि ग्रोथ अच्छी हो चैनल की। और वैसे चैनल की ग्रोथ के बारे में है ऐसी बात करनी है, फुला फुला खाते रहें चाहिए। आप थोड़ा सा भी रुक जाओ और आपकी हेल्थ तब फुल हो जाए ना, फिर मारोगे। आप बाद में फिक्स कर दूंगा यार। बहुत दूर है भाई, अभी बहुत दूर है। मेरे को नीचे बेडरॉक लग रहा है। अगर आप चाहते हैं मैं GTA 5 भी खेलूँ तो मेरे को कमेंट्स में बताएं और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल आर्या गेमर्स को। मैंने एक पीछे भी तो चैनल मतलब एक गेमिंग वगैरह बनाया था, गेमिंग
कि 2 चैनल और थे, आर्या गेमर्स 2.0 एंड आर्या गेमर्स। रात होती अब तो भाग मिलखा 4 ब्रेड दवाई ऐसे जगह से पूरा ही बेल एक साथ में होना सकते हैं क्या? ऐसा भी लग रहा है मतलब ना कि होना। और मैंने उसको ऑफ किया हुआ है तो थोड़ा दिक्कत दे रहा है। तो देख सकते हो मेरे पास एक फिक्स्ड वो है, अनफिक्स्ड वो है, मैं भी कुछ करूँगा। बोला एक ऑक्सीजन मेरे पास है, ये देख सकते हो ऑक्सीजन, ये देखो ऑक्सीजन, प्योर ऑक्सीजन। ये कोल के नीचे, कोल के नीचे ये है कोल, इसके नीचे ऑक्सीजन। जोकिंग यार, अब आयरन की कमी बिल्कुल नहीं है। जो उसमें वो हुआ ना, मैं उसको छोड़ूंगा नहीं जिसने बनाया वो। अगर मैं वीडियो देख रहा होगा सुन ले, जहाँ जा सकता है फिर चले जा बेटा, मैं छोड़ देने वाला। जो उसके अंदर से 5-6 ज़ॉम्बीज निकल गए इकट्ठे, मैं यहाँ पे 2 ज़ॉम्बीज को अच्छे से बैठ गया, इसका दिमाग ही खराब हो गया। मैं स्टोन की बनाऊंगा तो अच्छी गले के स्टोन की थंडरस्टॉर्म के वक्त भी तो हम सोच सकते। अच्छा जावा वर्जन। आप बताइए कि मेरे को जावा वर्जन जी से बात ओ आई गोल्ड भी बने हैं। मैं मतलब ना इतनी एडिटिंग नहीं करता क्योंकि ना मैं चाहता हूँ कि जो है वो है यार। मैं एडिटिंग करके ऐसे जल्दी जल्दी में कुछ होते हैं क्रिएटर जो कभी कभी एडिटिंग करके क्रिएटिव मोड में जाके 5 सेकंड में ब्रिज बना देती है उड़ के। बहुत ही होता है ब्रिज बनाना। मैं उसको जब देखता हूँ ना कि ब्रिज कितना मेरे को आधा टाइम लगा होगा ब्रिज बनाने में, इतना वो 5 मिनट बना देते हैं। इतना मैं यहाँ तक लाने में मेरे को लग गया ना टाइम, उतने बना के तोड़ भी दिया सोचने, इतना फास्ट है वो। ये दोनों को तो घूमा कर ले, इसमें क्या लग गया भाई। 1 2 3 मैं ये जाकर रहना हूँ। पहले एक ही लेने जाते थे, मेरे को ये बताइए क्या लग रहा है। येलो येलो ऑक्सीजन तो नहीं, ऑक्सीजन कब हो जाएगा। इसके लिए पिलक सही होगी, पिलक नहीं लेके आया मैं। करते हैं इग्नोर करो इस टाइम पे मेरी हमें आगे को बढ़ना है। बहुत बड़ा भाई, बहुत ज़्यादा बड़ा भी। अब भाई इसकी स्टिक से बना दूँ, इसका ही बना ले पिकअप से, कोई चक्कर नहीं।
कितना फर्क है भाई, कितना फर्क है। तो ना अभी मन तो कर रहा है कि 80 का ही बना दूँ, पर ना 1 2 3 4 5 30 बना देता हूँ, बहुत है अभी के लिए। आपने जो मैं इतना जल्दी दूँगा वो दिख नहीं आता रहा वैसे, मुझे तो पड़ी नहीं आता है। अगर आप क्राउड करके चलते हो ना तो आप जहाँ जैसे मर्जी जहाँ मर्जी हो आप नीचे नहीं देख सकते। तो देखो कितना क्राउड करके चल रहा है। अब मैं ना जाते साल पहले वहाँ नहीं थी जहाँ बचने के लिए। भाई बहुत दूर है अभी तो। कभी कुछ नहीं बना दिया उसने, उसको क्या ना मैंने पास पास बनाई गया तो दिक्कत होती है दूर जाए। काश मैं भी एडिटिंग ना करता दूसरे यूट्यूबर जैसे, इतना जाता नहीं जब की जरूरत पड़ती है। जैसे उस दिन वो फट गया था, क्या कहते हैं वो मेरी नीचे वाली टनल। अरे ये देखिए मतलब मैं समझ गया सुंदरता, लेकिन क्या है ना कि मैं ओ यार सर चढ़ गया बहुत, सॉरी पैर लग गया था। वो बैठे बैठे मेरी बहन तो भी पागल है। हाँ तो अब जैसे मैं आपको बताऊँ उस दिन जैसे पाइप फट गई थी, मैं डर गया, मेरे को लगा लाइव स्ट्रीम तो नहीं कर रहा मैं, फिर पूछने लग गई, बोला किसी ने पीछे से, तो ऐसा सा फील आया पता नहीं क्यों। भाई ये तो गोल्ड नगेट्स है, एक स्क्रीनशॉट लेना बनता है। ये ले लिया, हम स्क्रीनशॉट एडिट कर लेंगे और थंबनेल बनाएंगे। हाँ बस गया भाई। आयरन देखो कितना, पिकैक्स ले और अंदर घुस ले। यहाँ को उसने कहा था मुर्गी से हाँ यहाँ पे साफ कितना आयरन है। यहाँ से शुरुआत हम करेंगे, वो होता है नीचे भी गिर जाता हूँ कुछ फर्क नहीं पड़ता, इतना सारा आयरन लेके आ जाएंगे। वही मेरे को नहीं पता वेट ड्रॉप पे गिरने से ज़्यादा रखती है। रात ही होगी, रात तो होगी भाई मेरे। मैं कोने तरफ ही आई चाहिए ना, कोने वहाँ से कोने से शुरू करना है। देखो मैं कह रहा हूँ नगेट्स चाहिए ना पड़ेगा, नगेट्स मुझे ओ आई 3 नगेट्स आयरन गोल्ड भी मेरा, भाई मेरा पैंट बनाने का सपना पूरा हो जाएगा। मेरे को लगा मैं पैंट बनाने का सपना सपना ही रह जाएगा, पूरा होगा। आज पता नहीं सबको नगेट्स ही क्यों मिल रहा है। अब आप लोग वो तो नहीं सोच रहे, मैं सोच रहा हूँ नहीं यार बहुत कम लोग होते हैं वो, वैसे बहुत कम लोग होते हैं मानना मानना। आयरन गोल्ड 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 यार कितना गोल्ड है यार यहाँ पे, संभल के चलना पड़ेगा। 16 आयरन आयरन इंगट्स हैं, एक गोल्ड इंगट भी बन जाएगा अभी तो आराम से चलो भाई। मेरे को आराम से चलना है, जब मैं नीचे गिर गया मैं गंदा वाला मरूंगा। और ये देख सकते हो मैं थोड़ा बहुत पार हो ही गया है। आयरन मेरा एक मतलब गोल्ड इंगट बन जाएगा। गए
मैं ज़्यादा सामान रख के आया, फिर मिलते हैं। यहाँ पे आते हैं, ऐसे चेस्ट लेकर आता हूँ मैं। देखो बिना क्राउच के सीधा भाग रहा हूँ मैं, कोई फुल स्पीड में भाग रहा हूँ। सारा का सारा। ओके अब यहाँ पे ये रख ले इसको, गोल्ड इंगट। मैं ज़रा ना कीमती चीज़ों के लिए एक अलग चेस्ट बनाऊंगा। अब मेरे पास वुड नहीं है ना, 2 वुड तोड़ भी देता हूँ मैं, ऐसी कोई बात नहीं है। आपको सिर्फ 2 लॉग वुड भी चाहिए एक चेस्ट बनाने के लिए, और बड़ी चेस्ट बनाने के लिए 3। और ये हमने बना ली चेस्ट। पूरा सामान लगता है, ज़्यादा से ज़्यादा कम सामान नहीं लगता इसमें। ओल्ड स्कूल जो आते सामान मिलेगा यहाँ से। मैं हेबल बना के वहाँ रख दूँगा। हेबल बन भी जाएगी, हाँ बन जाएगी, आराम से बन जाएगी भाई, कोई दिक्कत नहीं है। ये हरा हो गया, अब मेरे को चाहिए होए एक होए ले लिया हमने, होए होए ओए होए। मेरे को लगता है मेरे को ना भैया ये भी गया। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 तो 12 पीस यहाँ पे हो जाते हैं आराम से। आप सीधे देखो मुर्गियाँ आएंगी ऊपर, उनको खिलाएंगे हम। अब हम बनाने वाले हैं हेबल। ये बैल आ, बैल मुझे मार आ, जो मैं ना आ तू इतनी भी जल्दी क्या आने की। आ बैल मुझे मार, जल्दी जल्दी मार। अपना सामान रखेंगे, पुडिंग कट हो गए, जैसे पानी की बाल्टी होगी, इंगट्स हो गए, और पिकैक्स होगी, स्वॉर्ड होगी। ये चीज़ें ही तो रखनी है इसमें। इसमें कीमती चीज़ें रखेंगे जो बहुत मुश्किल से मिलती हैं, पर आयरन की तो सेल है अब। फिर भी आयरन के इंगट्स भी चाहिए, ज़रूरी होता है सब कुछ। इसको यहाँ, इसको यहाँ, इसको यहाँ। अब निकाल तू वही जितना चाहिए निकाल ले आ रहा, कभी भी जरूरत पड़ सकती है। मैं पहले लगा देता हूँ, जाने आने का रास्ता सही हो जाएगा। और जो भी मेरे भाई ये वीडियो देख रहे हैं उनको मैं बता दूँ, APS गेमिंग को शॉर्ट आउट। उन्होंने कल PUBG के बारे में मतलब मेरे को सजेशन दिए थे कि लिरिक और अदर मैप्स मैं चाहता हूँ खेलना, पर मेरे को दूसरे मैप्स अच्छे लगते। एक भाई मैंने लिरिक लगाया था, छोटा मैप होता है वो, 5 मिनट का होता है यार, कम से कम, तो मेरे को अच्छा नहीं लगता। आज मैं ये पूरा मैंने मतलब तोड़ देना, आज पूरा ब्रिज बना दूंगा मैं यार। ये फिर मैं पिकेक्स से लगाया, हमेशा ऐसे क्यों होता है, मैं पिकेक्स हमेशा लगाता हूँ। देखो हम कितनी मर्जी तेज भाग रहे थे, कोई दिक्कत नहीं थी।
एक्सपी माई सबसे ज़्यादा है अब तक, इससे ज़्यादा एक्सपी माई हुई नहीं। एक्सपी की रखो या उसकी रखो, मेरे को बस ना एक मुर्गी बुटक मारूंगा। मैं अब अंदर जाके थोड़ी बहुत ही शेयरिंग कर लेते हूँ। एक तलवार भी साथ में ले जानी है मैंने। बहुत हो गया इन मुर्गियों का, बहुत खा लिए इन्होंने चिकन मुझे। पिकैक्स निकाल, पिकैक्स। भाई साहब क्या दिन आ गए। कॉबल स्टोन के लिए मैं अपनी आयरन पिकैक्स वेस्ट कर रहा हूँ। इसको निकाल बाहर, इसको यहाँ जोड़ दे और इसको रख दे तो यहाँ। पिकैक्स है थोड़ा बहुत और मैं जाता हूँ। शेयर्स निकाल, शेयर्स ऊपर नहीं नीचे वहीं पे है। शेयर्स आयरन से बनना सामान में ऊपर ही रखूँगा अब। कर देता हूँ और इसको पहले मार देंगे। यहाँ मतलब ना मैं पता क्यों इतना जगह बड़ी की है फालतू में अपना इतना सारा सामान लगा के। तो देखो इस चीज़ के लिए तो की है जगह, जितना मतलब जितनी ज़्यादा जगह होगी उतना ज़्यादा आपको वो मिलेगा, क्या कहते हैं हम, बेनिफिट होता है। तो मतलब देखो पीछे देखो पीछे, आप अब शेयर दे दो अपने सारे के सारे शेयर काट लो 12, ये देख सकते हो आप 12 हो गए हैं। और वो भी एक मछली जाल में आई। देखो जितनी बड़ी जगह है ना उसके हिसाब से बहुत मैंने काटी है इनको। तो देख सकते हो आप इतना ज़्यादा। तो मैं दोस्तों आपको दिखा दिया करके अब गेम हमेशा का काम है। जब भी मैं गेम खेलता हूँ लैग होती है, डोंट वरी, आई विल फिक्स दिस लैग। पर अभी के लिए तो झेल लो यार थोड़ा बहुत, ऐसा नहीं कर सकते। आपको पता है, आपको मैं एक चीज़ बताना चाहता हूँ, ये आपके लिए जो हम वीडियोस लेके आते हैं यूट्यूबर लोग, इतनी आसानी से नहीं बनती। इसके लिए हमें 7 से 8 ऐप डाउनलोड करने पड़ते हैं। वीडियो पाने से पहले इन पर मत्था मारना पड़ता है गंदा वाला। जैसे कि कुछ यूट्यूबर्स होते हैं, जैसे मैं थंबनेल नहीं बनाता, अब मैंने थंबनेल सीखा, मैंने मत्था मारा। अब टीडीएम वाली जाके देख लो, पर वीडियो मत देखना, थंबनेल देख लो। वीडियो वो मैं पहला ऐसा यूट्यूबर होऊंगा जो अपनी वीडियो वो मना कर रहा हूँ देखने से। भाई साहब शेयर गए, एक्सपी भी नीचे है, एक्सपी भी नीचे है। बैठ तो बैठ लेके चल पड़ जाता है कुछ। कहाँ मरूंगा जल्दी नहीं, पता नहीं क्या चीज़ है। बेड नहीं मिला, कंगाल हो गई मैं गिरा था इस साइड की तरफ से, मेरा सामान इधर से रहना चाहिए वैसे तो। यार उधर से गिरा मैं, उस साइड गिरा मैं, थोड़ा बहुत उस साइड भी कर लेते हैं। वैसे आपको पता, आप देख सकते हो मैं अपने स्काई ब्लॉक्स की दुनिया से बाहर आ गया हूँ सिर्फ वही गोल्डन के लिए। मैं सिर्फ गोल्ड के लिए बाहर आया हूँ और मेरे को कुछ नहीं चाहिए, ये देख सकते हो आप।
बस इसके लिए मैं बाहर आया। ये ब्लेजर यहाँ से घर है, इसको तो मैं शेयर सुनाऊंगा। अभी देखते हैं क्या बताएं। ओ भाई 3 इसकी जगह एम्परल देगा। भाई आप इधर रुकोगे, मैं जरा होके आया ऊपर। बस कितने सारे पड़े हैं भाई, कितने सारे। अब तो मेरे पास एम्परल भी हो जाएगा। अब देखते हैं ये क्या ग्लास। मेरे को बहुत कुछ आइटम आजकल डिस्कवरी बन चुका हूँ मैं। डिस्कवरी वाला चीज़ आता है ना, टीवी शो आता है डिस्कवरी वाला, वो बन चुका हूँ मैं। ज़्यादा चीज़ें आजकल डिस्कवर हो गई हैं माइनक्राफ्ट में मुझसे। मेरी गलती, मैं आज से ऐसी चीज़ें डिस्कवर नहीं करूँगा। मना किया किसी ने। ये देखो ये यहाँ पे ऐसे क्या है, मैं पता लगता है कर सकते हैं इसमें से सारी चीज़ें बंदा रख के। सिर्फ एक चीज़ लेनी है, ये बहुत सारा। और यहीं नीचे को थी वो था वो सब। तो बता ये रहा, ये इसको मिल गया मेरा सारा सामान। एक्सपी क्लीन होगी देख लो। एक्सपी यार, एक्सपी पता नहीं क्यों चल जाती है। मेरा हेलमेट बहुत ज़्यादा ही डैमेज हो गया। भाई इससे अमरा लेता हूँ फिर। ग्लोस तो ले सकता हूँ मैं, पर अभी लेना नहीं। थैंक यू भाई साहब, थैंक यू। किसी और से देखते हैं। अच्छा सब कुछ देख रहा हूँ भाई। आंटी जी रुक जाओ जी, तो क्या करेगी भाई। ब्रेड दे रही है। ओ भाई ये तो मेरे पास है, मैं लेके आया जरा। नहीं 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 आएगी। ये देख सकते हो आप इधर। हाँ देखो भी चाहिए नहीं, मैं ऊपर जाके अब हेबल लेके आता हूँ। जितने हो सके मेरे को अब एम्बुलेंस चाहिए भाई। हो सके इसको ऊपर भी लेके चलते हैं हम। बोट में बोट बूट बूट बनाते हैं। एक विलेजर को हम ऊपर लेके चलेंगे। तो कैसे आई कैसे ले सकते हैं। मैंने उसको धक्का ही मारना है, थप्पड़ मारूंगा यहाँ ऊपर। थप्पड़ मार के यहाँ पे आगे कर दूंगा। यहीं पे ऐसे ऐसे घूमते रहेगा पागलों की तरह। एम्बरल मिल चुका है जो हमें बहुत ज़रूरी था, चाहिए एम्बरल मिल चुका है, आप देख सकते हैं भाई। मतलब वापस आ जाओ, आप लोगों के लिए जगह ख़त्म होगी। मेरे पास आप लोगों के लिए और जगह नहीं है, जिसको देना है जाओ। मैं आपको और अपनी जगह नहीं दे सकता। बहुत बार ऐसी चीज़ें होती हैं, उसके बाद मेरे लेने के देने पड़ जाते हैं। लेने के देने क्या, लेने के देने पड़ जाते हैं मेरे को। भाई कितनी सारी आ गई यार, और भी ले ले। एम्बुलेंस भर के मिलेंगे आप, भर के। ये भी उधर ही था बंदा, इधर को टाप जाता हूँ मैं। मेरे को एम्बुलेंस की जरूरत है। टोपी वाला वो रहा, यहाँ से रिस्पॉन हो गया। और ये मेरा भाई, ये पता नहीं क्यों मैं पहन के आता हूँ नीचे नीचे बनना होता है। ये पहन के तो ना मरते भाई। ये मेरा हेलमेट कुछ भी मेरे दूजी है। जिम वाले कच्चे मेरे यहाँ नाइट होने वाली है यार। मेरे को लगा भूत आ रहा। आई पे तो था वो लेजर, कैसे सुन तो नहीं दिया।
बोतल उठा के वाली चीजें। अरे तेजस गायब हो गया यार। आपने अभी देखा ना, मैंने उसको बोला 2 मिनट में आया। इतनी जल्दी चले कहाँ गया वो? अरे भाई गलत बात है आपके सामने यार पूरा। उससे पूछता हूँ भाई जी, प्लीज देखो भाई क्या ना भाई। भाई आपने इसको देखा, मैं उसको ढूंढ रहा हूँ टोपी मास्टर को। रात होने लगी है ना बेटा, वैसे तो शुरू हो गया भाई। इससे पूछता हूँ आज सारे मिल जाएंगे, बस वो नहीं मिलेगा मेरे को। ये बात मेरी पक्की रही, अब वो नहीं मिलने वाला मेरे को। ये रही, ये तो है। क्या बोली यार भाई, आपको मैं बुला ईद करते हैं, आप मेरे को एम्बरेंस दो बस। देखते हैं भाई दिक्कत किस चीज की है। 4 एम्बरेंस क्या दे रहा है एम्बरेंस क्या? चलो मैं क्या चलो, कितना मोटा मुनाफा लगा रहा है। एक सेकेंड, एक एम्बरेंस के बदले एक ब्रेड का पीस देगा तो, और एक एम्बरेंस मैं इससे ले रहा हूँ इसका वीट का। मेरे पास इनफ वीट है कि मैं खा पी सकूँ आराम से अपना। मेरे जड़े मुड़े फुकरे इतना तो बोल दिया। अब बस लास्ट टाइम माइन पे चल। मेरे को बहुत अच्छी जगह मिल गई है, मैं उसको बोलूँगा गोल्ड और डायमंड का भी ऐसे कुछ बना यार, डायमंड की चीज़ बना दे, इसमें गोल्ड भी हो और गोल्ड का भी बना दे। वो मेरी बात नहीं सुनने वाला, वो नहीं करता, कहता है भाई मैं तेरे को गंदे गंदे चैलेंज दूंगा तो कंप्लीट करके दिखा। ये दिख रहे कितने गंदे गंदे चैलेंज होना दे रहा वो, इतने तो वो मेरे को बड़ा गंदा लगा चैलेंज वही वाला, वो ज़ॉम्बी स्पॉनर। पर उससे फ़ायदा भी होता, गंदे गंदे चैलेंज से देता रहता है वो तो। उसका नाम जय है, पर वो वाला जय नहीं, जो यूट्यूब एक और जय है, पर वो यूट्यूबर नहीं है, इसलिए आपको पता लग गया होगा मैं किसी और जी की बात कर रहा हूँ। यूट्यूबर ये के लिए आप सब यूट्यूबर जी को जानते हैं, कोई विजय को जानता, विजय को मैं जानता नहीं ना, मुंह बंद करके रहेगा चुपचाप। ये थोड़ा पागल आपसे की बच्चा है, ये पागल किसको बोला? ओ यार खत्म करो कहानी, मैं रोज इसकी एक लेयर तोड़ूंगा हर एक गेम में। इसलिए मैं पीछे हीरा मार के आया। गोल्ड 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 लाइन हो गई, लाइन हो गई। आयरन की तो कमी नहीं भाई मेरे पास, आई हैव नो कमी ऑफ आयरन, बहुत सारा गोल्ड इंगट का भी बहुत सारा मेरे पास। गोल्ड इंगट नहीं है, कुछ तो था यहाँ पे। अब एक सेकंड में को कोई बताएगा नहीं का मुझे याद है। अब मैं अपना आयरन का सूट अवेलेबल कर सकता हूँ। तोड़ जल्दी तोड़ इसको। चलो एक लेयर पूरी हो चुकी है यहाँ।